नकल क्रैक करने से अर्थराइटिस होता है? हर घर में कोई ना कोई कहता है नकल क्रैक मत करो अर्थराइटिस हो जाएगा, लेकिन क्या ये सच है? नकल क्रैक करने से अर्थराइटिस होता है? एंड साइंटिफिक रिसर्च के हिसाब से सिर्फ नकल क्रैक करने और अर्थराइटिस होने के बीच डायरेक्ट रिलेशनशिप का कोई एविडेंस नहीं मिला है। जब पॉप की आवाज आती है, वो जॉइंट्स के अंदर फ्लूइड में बनी गैस बबल्स की रिलीज होने की वजह से होता है। हर क्रैक डेंजरस नहीं होता, लेकिन पेन के साथ क्रैक को इग्नोर मत करो।